Okay, let's start with the today's session. Now, before we start with today's session, first of all, let's try to figure out that in case of convolution, why I'm discussing convolution, there are two agendas. Agenda number one, to finalize which method to go with for EAC. Second is we require to do convolution as per module number four, fast convolution. That is the name of the topic. Now, in case of convolution, we have seen basically two types. Type number one, linear convolution, and type number two, circular convolution. The formula for linear convolution is given by L equal to L1 plus L2 minus 1. Talking about circular convolution, we have formula goes with L equal to L1 equal to L2. Fine? ये क्या, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे. फिलहाल के लिए अभी मेरा फोकस केवल कहां रहने वाला है, टुवर्ड्स लीनियर कॉन्वोल्यूशन एंड सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन. इन केस ऑफ लीनियर कॉन्वोल्यूशन वी हैव सीन कि ऑर्डर टू परफॉर्म लीनियर कॉन्वोल्यूशन वी विल बी डूइंग ईदर अ टाइम डोमेन अप्रोच और अ फ्रीक्वेंसी डोमेन अप्रोच. दिस इज कंप्लीटली रिमेनिंग, दिस इज पेंडिंग. फाइन, दिस इज रिमेनिंग, दिस वी विल बी डूइंग टुडे इटसेल्फ. कमिंग टू टाइम डोमेन, इन टाइम डोमेन वी हैव सीन वन इज द ग्राफिकल मेथड and another is the tabular method. In case of graphical method, we have seen कि graphical method का मतलब ये होता है कि वहाँ पे आपको एक graph बनाना होता है, जो हम लोगों ने यहाँ पर देखा था, convolution using graphical method. This was what we have seen. We have need to draw a graph. As per the information provided by Talele sir, कि that graphical method cannot be used for practically implementing on DSP processor. You cannot draw a graph on processor. Hence, this method is completely obsolete. This method cannot be used. If the person is trying to do with this method, you will get set up as zero. That created a dilemma in front of all of us, and that was the only reason we moved towards something called as linear convolution using formula method, wherein we have seen this is the method, like when you just put the formula over here, you use the formula and get the values of the remaining Y0, Y2, 1, 3, 5, this is what we have did. I hope I have shared with you the notes of this on your WhatsApp group. In notes, share ki aapke saath WhatsApp group par. Okay, I'll share it. If it is not, then I'll share it. Okay, fine. Now, this was about the linear convolution formula method. This method I shared with Talele sir, he agreed, yes, you can use this formula is possible. I hope the things are pretty clear to you. You have to use only this method as far as linear convolution is concerned. Okay, you can use the tabular method. You can use the tabular method that we have seen over here. But that method will be only applicable if you are going with the UPSC, MPSC, or GET examination, interview, aptitude, Viva. You may go with this method, but as far as EAC theoretical paper are concerned, for theory you have to go only with this method. I hope the things are pretty clear to you. I'll come back over here what we were discussing. So here I will make a note very clearly. For linear convolution, we have one more method with the name as formula method, and I'll be using only this formula method for my understanding. I'll be only using formula method for EAC. फॉर्मूला मेथड के लिए मैं यूज करने वाला हूं ईएसी के लिए. ओके, दिस मेथड आई वोंट बी यूजिंग एट ऑल. फाइन, दिस मेथड इज ओनली एप्लीकेबल फॉर योर एप्टीट्यूड और व्हाट वी से इज यूपीएससी, एमपीएससी, गेट, उसके लिए आप यूज कर सकते हो, वेयर द एग्जाम इज ओनली डिपेंडेंट अपॉन योर फाइनल आंसर. जहां पे फाइनल आंसर का रिक्वायरमेंट है, जहां पे प्रोसीजर इवैल्यूएशन नहीं होगा, for the procedure wise evaluation, for the procedure evaluation we will go with the formula method, and as far as the non procedure evaluation is concerned, only the final answer is taken into consideration. Over there I'm going with tabular method. I hope the things are pretty clear to you. Coming to circular convolution, I discussed with sir about this as well. Okay, sir, what to be done as far as circular convolution is concerned, because I'm not getting any formula like the way I have got a formula for linear convolution. So he told that in case of circular convolution, you may go for circular matrix. I asked him why. He told because the matrix can be returned in the form of code.
द मैट्रिक्स कैन बी रिटर्न इन द फॉर्म ऑफ कोड. ये मैट्रिक्स को आप कोड की भाषा में कन्वर्ट करके इसका कोड आप लिख सकते हो. इट इज पॉसिबल. जीत का चेहरा समझ में आ रहा है क्या कहने की कोशिश कर रहा है? सेम चीज मेरे माइंड में भी इरप्ट हो चुका है कि अगर मैट्रिक्स यहां पॉसिबल है तो यहां पे क्यों नहीं. बट आई डिडंट आस्क अ काउंटर क्वेश्चन टू हिम. मतलब ओके व्हाट एवर इट इज रिस्पेक्टिंग द सीनियर फैकल्टी. Yes, Advid, you want to say something on this? Sir, like, can we ask, sir, if this method, मतलब वैसा कुछ matrix form में करके पूछ सकते क्या सर को, if it is possible for LSTS? You can ask, sir. You may ask, sir. But as per my discussion, he told linear convolution के लिए you have to use this formula method, and for circular convolution you can use circular matrix because matrix is possible to be implemented in the form of code. Matrix in a form of code is possible because in MATLAB everything is matrix. Again, वो question मेरे mind में भी raise हुआ है, but इसका answer मैंने नहीं पूछा उनको. Why it is so? Fine, okay. Now we are going today to discuss about the frequency domain. What is the meaning of DFT, FFT, and everything about this? Before we start with this, I want you to understand first the meaning of the linear convolution and circular convolution, and then we'll move towards it. Just first have a look over here at this particular expression. We have seen over here what is this. If I have x of n as 2 3 1 4, wherein obviously l1 corresponds to 4 and h of n is what, 1 2 1, wherein l2 corresponds to 3, right? 4 plus 3 becomes 7. 7 minus 1 equal to 6. 6. 7 minus 1 equal to 6. And hence you have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y of n equal to 6. I hope the things are pretty clear to you. Okay. Since you have understood this prospect, now I want you to draw your attention over here. Very, very important. Yes. Why the need of discrete Fourier transform? Some operations are difficult to perform in the original domain. Here we transform it into convenient domain, perform operations in transform domain, result back by inverse transform. इसका आपको मस्त स्टोरी मैंने बताया था कि एग्जांपल में डोंगरी में रहने वाले, वहां पे चलने का जगह नहीं है, इट इज सो कंजेस्टेड, वहां पे शूटिंग करना डिफिकल्ट हो जाएगा. तो हम क्या करेंगे, हीरो को लेने का पनवेल में जाने का, हीरोइन को लेने का पनवेल में जाने का, बाद में वहां जाकर क्या करने का, शूटिंग वहां करने का. वंस द शूटिंग इज डन, वहां पे सीडी डीवीडी जो बनेगा वो सीडी डीवीडी लेके डोंगरी फिर से आने का. क्या क्या है, शूटिंग करना डिफिकल्ट था, कन्वीनियंट डोमेन पनवेल चले गए, देन वहां पे ऑपरेशंस किया और फिर रिजल्ट लेके फिर से आ गए. क्या बोलता है वो, कॉन्वोल्यूशन जो है वो डिफिकल्ट है टाइम डोमेन में. काय को डिफिकल्ट है, बिकॉज कॉन्वोल्यूशन इन्वॉल्व्स व्हाट, कॉन्वोल्यूशन इन्वॉल्व शिफ्ट मल्टीप्लिकेशन एडिशन, डिफिकल्ट टू परफॉर्म. सो दैट कॉन्वोल्यूशन इज सिंपली अ मल्टीप्लिकेशन इन फ्रीक्वेंसी डोमेन. तब मस्त काम हो गया. किन क्या करना पड़ेगा आपको, आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए, first you need to convert x of n to x of k. How to convert? Using Fourier transform. कौन सा Fourier sir? Discrete के fast, your choice. Okay, discrete or fast, it is your choice. You may go with discrete, you may go with fast, but you have to convert x of n to x of k. Number one. Then sir, now coming to number two. Again, h of n has to be converted back to h of k. H of n again it to be converted to h of k. Again using what? Fourier transform. आपने कार निकाला, कार से पहले हीरो को लेकर गया, फिर से कार लेके आपने हीरोइन को लेकर गया, फिर यहाँ पे आप क्या करोगे, मल्टीप्लीकेशन करोगे. Once the multiplication is done, the result will be in the frequency domain. CD DVD कहाँ बनेगा, डोगरी में बनेगा, पनवेल में बनेगा, पनवेल में बनेगा. पनवेल में बनने के बाद में आप फिर से पनवेल से बैक टू मुंबई आओगे, बैक टू डोंगरी आओगे, यूजिंग द मेथड ऑफ इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म. अंडरस्टूड? नाउ माय डियर फ्रेंड्स, द थिंग्स आर वेरी प्रीटी क्लियर कि दैट इफ आई एम परफॉर्मिंग फास्ट फूरियर ट्रांसफॉर्म,
देन हर जगह एफ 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 व्हाट द एफ, ठीक है, अंडरस्टूड, फाइन। फास्ट फूरियर ट्रांसफॉर्म, फास्ट फूरियर ट्रांसफॉर्म, इनवर्स फास्ट फूरियर ट्रांसफॉर्म, चलो समझा यहां तक। लेकिन सर एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि अगर मैं आपको कहता हूं, क्या सर सुनिए ध्यान से, इफ आई टेल यू दैट माय डियर स्टूडेंट्स कैन यू परफॉर्म अ मल्टीप्लीकेशन ऑफ दिस, कैन यू परफॉर्म, व्हाट विल बी द रिजल्ट सर, व्हाट विल बी द रिजल्ट, व्हाट विल बी द रिजल्ट, व्हाट विल द रिजल्ट ऑफ परफॉर्मिंग 2 3 1 एंड 1 2 1, टू वन सर टू बिट वाइज मल्टीप्लीकेशन, यू हैव टू परफॉर्म व्हाट, अ सिंपल बिट वाइज मल्टीप्लीकेशन, मतलब क्या, 2 1 2, 3 2 6, 1 1 1, इट इज पॉसिबल, एनी प्रॉब्लम ओवर हियर ऑनलाइन स्टूडेंट्स, व्हाट आई डिड ओवर हियर, इट इज पॉसिबल, फाइन, नंबर वन। नंबर टू, लेट मी चेक, अभी आप क्या करते हो, आई चेंज द कलर फॉर यू बिकॉज नाउ वी गॉट अ न्यू क्वेश्चन ऑल टुगेदर। अब मैं बोलता हूं आपको, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में दूसरा एक पार्ट है जहां पे मैंने मल्टीप्लीकेशन वही रखा है 2 3 1, बट यहां पे मैं लिखता हूं 1 and 2, टेल मी सर व्हाट विल बी द मल्टीप्लीकेशन, अगेन मल्टीप्लीकेशन आर बिट वाइज, 2 1 2, 3 2 1 1, पॉसिबल क्या करना है यहां पे, इज इट पॉसिबल, कैन यू परफॉर्म मल्टीप्लीकेशन इन द सेकेंड पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट में आपने किया, क्या किया आपने, 2 1 2, 3 2 6, 1 1 1, इट वॉज पॉसिबल, इसको इससे, इसको इससे, इसको सब खत्म हो गया, ठीक है, बट यहां पे कैसे करोगे आप, 2 1 2, चलो आपने, चलो एक सर सिंपल सर 2 1 2, अभी क्या करूं मैं, 3 2 6 बोलू कि 1 2 2 बोलू, आई विल से नॉट पॉसिबल, क्या बोला आपने, Not possible, ये माइंड में याद रखिए सर, आपने बोला सर not possible, क्या बोला भाई आपने, not possible, understood or not, what I'm trying to say, सर अभी जिस तरीके से आपने बोला not possible, क्या बोला आपने सर, फिर से बोलिए, क्या बोला आपने, जोर से बोलिए एक बार, सबने एक साथ, not possible, why not possible, because, why not possible, because, because दोनों का लेंथ अलग अलग है, तो आप मेरे को चीज बता, आपने बोला 2 3 1 4, क्या बोला दूसरा, आपने क्या बोला 1 2 1, सर क्या बोल रहे हो, कहां से, लकी नंबर है क्या, अरे नहीं भाई लकी नंबर नहीं, यहां पे देख, ए देख 2 3 1 4 1 2 1, आ गया याद, ठीक है आपने किया यहां तक सर, यहां समझ गया, अभी आप क्या कहना चाहते हो, ठीक है। Now my dear friends, just try to understand this. अब सुनिए सर, अब आपको समझने वाले में क्या कहने की कोशिश कर रहा था। मैं बोलता हूं कि अगर मैं आपको कहता हूं कि सर I want you to perform a convolution of what? 2 3 1 4 and 1 2 1, कैसे करोगे convolution using this method? सर सिंपल है, सिंपल है, क्या करना पड़ेगा बोलिए मुझे, क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, 2 3 1 4 को FFT निकालो, 1 2 1 का FFT निकालो, 2 3 1 4 का FFT क्या आएगा, कुछ तो आएगा A B C D बोलकर, fine, what is A B C D, the respective Fourier transforms of 2 3 1 4, similarly 1 2 1 का Fourier क्या रहेगा, X Y Z, fine, सर हो गया, ये है मेरा आज के बाद में, ये है X of N, This was H of N, इसको मैं बोलूंगा कैपिटल X of K, इसको क्या कहूंगा मैं, कैपिटल H of K, अब क्या करना है, अब क्या करना है, what's the next step, what's the next step, multiply, is it possible, is it possible to multiply X of K with H of K, is it possible or not, No, who told you? Not possible. You cannot perform X of K, H of K का multiplication. So now the question to arise is, sir, अगर ऐसा है, तो फिर linear convolution कैसे होगा? कैसे होगा, sir?
No, who told you? 2 3 1 4 है और 1 2 1 है, कैसे होगा? यू कांट परफॉर्म लीनियर कॉन्वल्यूशन यूजिंग द मेथड ऑफ FFT, बिकॉज फॉर FFT बोथ शुड बी ऑफ सेम, अदरवाइज नॉट पॉसिबल. व्हाट इज द सॉल्यूशन? हाँ एग्जैक्टली. व्हाई व्हाई डू यू से कि आई बी गोइंग आई बी परफॉर्मिंग लीनियर कॉन्वल्यूशन बट आई विल बी यूजिंग अ मेथड ऑफ सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन. सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन में क्या ऐसा खास है? इक्वल है. एग्जैक्टली. सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन का बेनिफिट ये है कि दोनों का लेंथ सेम है, तो उससे क्या होगा सर? अगर एग्जांपल ये एक्स ऑफ के है तो इसका आएगा ABCD जो पहले आपको आया था, और इसका आपको आएगा XYZW. नाउ इट इज पॉसिबल. Hence, I'll be using the method of linear using circular. समझा आपको? वाइवा क्वेश्चन होता है. Can you perform linear convolution in FFT? No. Then what to do? Sir, I'll be using circular convolution का procedure to get the result of linear convolution. Understood? Why? Because when you try to convert Fourier, both will not be same. Not possible. Understood? चलो भाई, अगर समझ गया है तो आदिति मैडम वाला निकालते हैं हम लोग. ये है आदिति वाला. सुनो, क्वेश्चन नंबर 1A क्या बोलता है? पे अटेंशन. क्वेश्चन नंबर 1A बोलता है आपके पास में है x1 ऑफ n इक्वल टू 1 2 3 4, x2 ऑफ n इक्वल टू 1 2 1 2. Perform circular convolution. क्या आंसर आया आदिति का? 10 20 10 20. बोले क्या मैडम यार, कितने बार पढ़ाया? और पढ़ाया तो पढ़ाया, और साथ में मैंने क्वेश्चन क्या दिया मालूम है आपको? वही क्वेश्चन दिया जो नोट्स में दिया हुआ है. ये देखो, बिल्कुल नोट्स वाला क्वेश्चन दिया मैंने. देखो क्या आंसर आया था. फाइंड सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन एंड लीनियर इन सर्क्यूलर. ये देख क्या आंसर आया था. 16 14 16 14. फिर भी मैडम का आंसर क्या आया? 10 20 10 20. फिर मैडम ने चेक किया, बोले हाँ सॉरी सर, 16 14 16 14. समझा आपको? आई एम हियर नॉट एट ऑल टू शो यू सी हाउ आदित्य डिड. आदित्य मतलब ऑल स्टूडेंट्स. ये क्यों आया सर इसका रीजन? Reason, lack of practice. It's only because of lack of practice. What she did? अरे सर, मैं कोई ना, वो actually 2 2s are 4 होता है ना, मैंने 2 पकड़ ली. It happens. The more you practice, the more you'll get the confidence. Practice makes a man perfect. पहले आपको बोला मैंने starting of the semester, this subject is purely mathematical. Mathematical subject एक दिन में नहीं prepare होता है. It requires an ample amount of practice right from day one. और इसमें कोई high fund to math नहीं है कि आपको integration, differentiation, double, triple से पता होना चाहिए. Simple, basic mathematics. 10 standard maths, that's it, खत्म. क्या है उसके अंदर? Multiplication, addition, subtraction, बस. Subtraction भी नहीं, addition, वही है. बाबूजी बनाओ 1 1 1 1, खत्म. Addition खत्म, हो गया, done. Simple. But still, if you're committing mistake, it is dangerous. It is not at all to demotivate or demoralize. Aditi, kya yaar? She is a very good student. It is for all of you. Or I'll make a challenge. This is the only subject which is so simple in the entire curriculum of SPIT. If any student is failing short of CGPA, अरे मेरा CGPA कम है, कैसे होगा? It is a booster for you. It's like a Bonvita compliant for you. Think in that way. Fine. चलो. आंसर आ गया 16 14 16 14. डन. नाउ अब क्वेश्चन आता है, फाइंड सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन. सेम क्वेश्चन 1 2 3 4 1 2 1 2 यूजिंग FFT. सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन नंबर 1A. अब क्या बोला मैंने? क्वेश्चन नंबर 1B. 1A में क्या किया? सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन वाला मेथड यूज किया. ये मेथड यूज कर सकते हो इन योर EAC, अलाउड. फाइन, सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन यूजिंग FFT. चलो भाई क्या करेंगे हम लोग? सबसे पहले क्या रहेगा? 1 2 3 4 को क्या करेंगे? कन्वर्ट. क्या आंसर आएगा 1 2 3 4 का? फास्ट 10
माइनस टू प्लस टू जे माइनस टू माइनस माइनस टू जे माइनस बैठ गए इतने कब से वही पढ़ते आ रहे हम लोग फेवरेट नंबर है अपने 1 2 3 4 ठीक कौन सा मेथड यूज करना है डी आई टी थिन टू फैट दबंगी इन टाइम डोमेन 1 2 3 4 1 2 3 4 फाइन याद हो गया देन कंफ्यूजन कहाँ करना है अपने को इतने छेद करें कंफ्यूज हो जाओगे कहाँ छेद करना है टाइम डोमेन में 1 2 3 4 डन क्या आंसर आया आपका 10 माइनस टू प्लस टू जे माइनस टू माइनस माइनस टू माइनस टू जे चेक इज 0 एंड 2 रियल यस इज 1 एंड 3 कॉम्प्लेक्स यस इज 1 एंड 3 कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट यस योर आंसर इज 99.9% करेक्ट आंसर आ गया स्टेप 1 स्टेप वाइज लिखने का स्टेप 1 कंप्यूटिंग एफएफटी फॉर एक्स1 ऑफ एन स्टेप नंबर 2 एफ कंप्यूटिंग एफएफटी फॉर एक्स2 ऑफ एन What is it? X2, 1, 2, 1, 2, 0, 2, 1, 3, 0, 2, 1, 3, 0, 2, 1, 3, 1, 1, 2, 2. Kya answer aya? 6, 0, minus 2, 0. Is 0 and 2 real? Yes. Is 1 and 3 complex? Yes. 0 plus J, 0 na? Fine. Is 0 and 3 complex conjugate? Yes. 0 plus J, 0, 0 minus J, 0. You can think in that way. Fine. Yes. Kya answer hai? 6, 0 minus 2, 0. Do step ho gaya. Coming to third step. First step, kya karne ka hai? Multiply. 10, 6, 16. Minus 2 plus 2J into 0, 0. Minus 2 into minus 2 plus 4. Minus 2 minus 2J into 0, 0. क्या आंसर आया 60 0 4 0 अब क्या करने का क्या है आपको y of k अभी y of k का इनवर्स क्या आएगा इनवर्स 64 0 पूरा इनवर्स निकाला 1/4 1/4 माइनस j एज इट इज आंसर गॉट है 16 14 16 14 जो कि मैच किया आपके क्वेश्चन नंबर 1a के साथ हैव यू अंडरस्टूड द प्रोसीजर ऑनलाइन स्टूडेंट्स Have you understood the procedure? How I got? Okay. Now, question number 2A. Find the linear convolution 1, 2, 3 and 1, 0.5 using simple or tabular method. This procedure not to be followed. इसलिए वो ग्रुप में मैसेज लिखा था. Do not follow this method. मैसेज था ना ग्रुप के अंदर इसके लिखा गया था डू नॉट फॉलो पहले सर फोन आ रहे सर बोले आपने क्यों डाला ये तो मेथड यूज ही नहीं करना है यू विल बी इन बिग ट्रबल अरे ठीक है सर मैसेज डाल देता हूं मैं आप अभी क्या मैसेज डालो आप डू नॉट फॉलो दिस मेथड यू नॉट सपोज टू फॉलो दिस मेथड यू हैव टू यूज कौन सा फॉर्मूला मेथड जो हम लोगों ने यहां पे देखा था ये वाला यू हैव टू फॉलो दिस मेथड यू हैव टू फॉलो दिस मेथड टू कंप्यूट दिस डोंट यूज दिस मेथड एट ऑल दिस मेथड इज ओनली फॉर verification or for solving gate upsc aptitude viva you can use over there viva ke andar bhi you can only use when you know that person is not going to check how you have solved do teen questions sunke aapko pata chal jayega ki aadmi ghus raha hai ke andar aapke come on 4 and 4 plus 2 kya answer hai have a check how you solved samajhne ka matlab ye के देखने वाला है नहीं यू कैन गो विद टाइबलर वाला मेथड द मोमेंट यू सी दैट पर्सन गेटिंग अप फ्रॉम द सीट एंड चेकिंग आउट गो विद दैट मेथड वरना आप हमें फायर करेगा ये क्या है ऐसा कैसे किया कौन सी का मेथड ये थिंक इट यू हैव टू प्ले विद द साइकोलॉजी फाइन अंडरस्टूड नाउ क्वेश्चन नंबर 2b अभी 2b पे आते हैं हम लोग आंसर आ गया आपको क्या आंसर आया 1 2.5 4 1.5 कौन सा क्वेश्चन है ये 1, 2, 3, 1, 0.5 ये क्वेश्चन वही है जो यहाँ पे आपने सॉल्व किया था ये देख ये क्वेश्चन नोट्स वाला क्वेश्चन है मैंने जानबूझ के नोट्स वाला क्वेश्चन लिया ताकि आपको पता चले कि भाई आप लोगों को कितना पता है देख नोट्स वाला क्वेश्चन है 1, 2, 3, 1.5 नोट्स वाला क्वेश्चन फाइन ओके सेम आंसर शी हैज गॉट प्रैक्टिस की उसने ठीक है चलो नाउ क्वेश्चन नंबर 2b सेम क्वेश्चन है और वो बोलती है यूजिंग सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन मेथड यू हैव टू सॉल्व द सेम क्वेश्चन बट नाउ यू हैव टू सॉल्व यूजिंग सर्कुलर कॉन्वोल्यूशन मेथड हाउ टू सॉल्व सेम क्वेश्चन
Question number 2A, linear. Question number 2B, same question, but you have to use the method of circular. कैसे करोगे सर? 1, 2, 3, 1, 0.5, 3 plus 2, 5, 5 minus 1, 4, 2, 2, हो गया 4, 4, 1, 0 इधर, 2, 0 इधर, 1, 2, 3, 1, 0.5, require 1, 0 over here, 1, 0 यहाँ पे आ गया और 2, 0 इधर आ गया, fine, 2, 0 इधर, तो 4, 4 हो गया, I need to put 1, 0 and 2 zeros. किसको हीरो किसको जीरो, किसको हीरो किसको जीरो, जो हीरो वो चक्री में घुमाने का, जो जीरो उसको सीधा सीधा लिखने का. बोलिए मैडम, हाँ किसको हीरो बोलू, बोलिए मुझे. एक्स वन के एक्स टू, एक्स वन को जीरो, एक्स वन को जीरो ना, बराबर, ये सर नो, एक्स वन को जीरो या हीरो, हीरो हीरो, यस. ये हो गया हीरो, ये हो गया जीरो. जो हीरो है उसको चक्री में घुमाने का और जो जीरो है उसको सीधा सीधा लिखने का. काय को सर क्या बेनिफिट होगा ऐसा करने से? ये देखो यहाँ पे मैंने लिखा 1, 0.500, 1, 0.5, मैंने मतलब आधी थी ना, 1, 0.500. द मोमेंट आई सी जीरो द एंटायर कॉलम इज गेट आउट. पूरा पर दोनों पूरा कॉलम निकाल दिया मैंने. अभी मेरे पास क्या बचा खाली, 1 और 0.5. 1 plus 0, 1, 2 plus half, 2.5, 3 plus 2 into 0.5, 4, then again 0 and 3.1.1.5. Done. Simple calculation. I got this as an answer. And if you check, this answer is again matching with the solution over here. 1, 2.5, 4, 1.5 match. पहला किया linear convolution. दूसरा क्या, लीनियर यूजिंग सर्क्यूलर. अभी थर्ड मेथड आता है, फाइंड लीनियर कॉन्वोल्यूशन यूजिंग FFT. इज इट पॉसिबल, इज इट पॉसिबल टू परफॉर्म लीनियर यूजिंग FFT? यस वेदांत, आरती, इज इट पॉसिबल? अभी एक्सप्लेनेशन दिया है इसका. 1, 2, 3 क्या देगा आपको, ABC देगा. 1, 0.5 क्या देगा, EF देगा. इसका 3, इसका 2, नॉट मैचिंग, नॉट पॉसिबल. लीनियर कॉन्वोल्यूशन इज नॉट पॉसिबल यूजिंग FFT. लेट्स से DFT ऑफ x1 ऑफ n इज ABC एंड DFT ऑफ x2 ऑफ n इज EF. क्योंकि ये 3 पॉइंट है तो इसका DFT क्या होगा, 3 पॉइंट का रहेगा. ये 2 पॉइंट का है, इसका DFT भी 2 पॉइंट का रहेगा. अभी 3 और 2, 1 2 3 और 4 5 मल्टीप्लिकेशन. सर क्या खुद की बात कर रहे हो, कौन सा भाग बुक कराया हो, मुझे भी दे दो. ठीक है, कांट बी मल्टीप्लाइड. बट इफ यू वांट टू परफॉर्म, वो बैठा नहीं चाहिए मेरे को, करने का चाहिए, कुछ तो करना पड़ेगा भाई, वो बैठ गया धरने पे, कुछ तो करना पड़ेगा. क्या करोगे आप, यू विल गो फॉर लीनियर यूजिंग सर्कुलर. तो क्या करने का, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 1, 0.500. अभी ये बन जाएगा आपका नया x1 ऑफ n, दूसरा वाला बन जाएगा नया x2 ऑफ n, इसका आप FFT लीजिएगा एंड परफॉर्म. फाइन सी, 1, 2, 3, 0, 1, 0.500, इसका FFT लिया, इसका FFT लेंगे हम लोग यहाँ पे. फाइन, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद में इसका इनवर्स निकालेंगे, ये आंसर आएगा 1, 2.5, 4, 1.5. Have you understood or not? नीचे से क्या लिख के रखी है, अभी सुनिए, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ट्विस्ट है, पे अटेंशन, ये इंपॉर्टेंट है. यहां तक तो समझ गया सबका ध्यान, स्टेप पर है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है. क्या बोला सर, यहाँ पे मैंने y ऑफ k यहाँ पर आ गया, पर क्या करना है अभी, व्हाट इज नेक्स्ट स्टेप, इनवर्स. नेक्स्ट स्टेप इनवर्स, पे अटेंशन, आंखें खोल के कान खोल के देखिए, बहुत बड़ा स्टेप है. इनवर्स निकालते बार क्या करते हम लोग, TIT तो होता है, थिन टू फैट, बाबूजी माइनस जे रखा है एज इट इज, बाबूजी में कोई चेंज नहीं है, माइनस जे. लेकिन यहाँ पे क्या होगा, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, इंपॉर्टेंट, याद रखिए सर. कुछ भी सुनिए सर, मैंने पूरा लिख के रखा है, आपको दिखा देता हूं, ये देखिए, यू कम ओवर हियर, ये कौन सा है, थिन टू फैट, नॉर्मल DIT,
टाइम डोमेन टू फ्रीक्वेंसी डोमेन, चलो एक स्टेप नीचे आते हैं, ये कौन सा है, ये कौन सा है, ये इनवर्स है, इनवर्स है, कैसे इनवर्स है ये देखिए सर, यहां पे क्या लिखा है मैंने, स्टार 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 स्टार, 0 2 1 3, कंफ्यूजन छेद जो कर, दबंगी आपको जो करना है कहां पे करने का, लेफ्ट में करने का, दबंगी लेफ्ट में करने का, लेकिन राइट में क्या हो जाएगा, 1/4 1/4 1/4 1/4, काय को 1/4, क्योंकि आप 4 पॉइंट कर रहे हो, अगर आप 8 पॉइंट करते तो क्या लिखता मैं एंड में, 1/8 1/8 1/8, 2 पॉइंट होता मैं लास्ट में क्या लिखता, 1/2 1/2, फाइन, एंड अगेन यू हैव टू टेक द कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट इन द राइट साइड एज वेल। अभी यहां पे दो चीजें, नंबर वन यू मे टेक कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ऑफ लेफ्ट एंड राइट, टीपी बाबूजी सेम, और सेकंड चांस यू मे टेक लेफ्ट एंड राइट एज इट इज, नो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, बट माइनस जे विल बिकम प्लस जे, समझा, जिस तरीके से आपने डीएफटी के टाइम पे किया था, क्या किया था सर डीएफटी के टाइम पे, अगर आपको याद होगा डीएफटी के टाइम पे आपने लिखा था पहले 1 1 1 1 1 1 1, हो गया, 1 का उल्टा -1, -1 का उल्टा 1, 1 का उल्टा -1, 1 का उल्टा -1, 1 का उल्टा -1, क्यों, बिकॉज 0 1 2 3 0 1 2 3, n/2 4/2 = 2 = 2, तो सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम, सेकेंड रो एंड सेकेंड कॉलम विल बी अल्टरनेट इन नंबर, यहां तक हो गया। अभी फिर आती है स्टोरी नजीब सर की, क्या स्टोरी आ गई, बोलते बहुत ही नेगेटिव आदमी है, काय को नेगेटिव बोला, बोले सर बहुत परेशान करते, खूब त्रास देते हैं, हमारा डोका लाता आप नेगेटिव पर्सन माइनस, कॉमेडी भी मारता है, टिकटॉक पे वीडियो भी बनाता है, जोकर है, कॉमेडी करता है, गजब भाई है, माइनस जे, समझा आपको, अभी ये माइनस जे कहां लिखने का, एन, एन दिखा आपको डायगोनल, एन का डायगोनल माइनस जे इधर माइनस जे इधर, अब ये माइनस जे हो गया तो ऑब्वियसली जो बच गया वो क्या हो जाएगा, प्लस जे हो जाएगा, समझा आपको। अच्छा एक चीज नोट करो आप, जीरो थ्रो एंड सेकेंड रो रियल, यस, फर्स्ट रो एंड थर्ड रो कॉम्प्लेक्स, यस, फर्स्ट रो थर्ड रो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, यस, 1 का 1 माइनस जे का प्लस जे, -1 का -1 प्लस जे का माइनस जे, यस, अभी तो पूछा था ना मैंने कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है क्या, रियल है क्या, 3 क्वेश्चन, इफ यस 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 योर आंसर इज 19.9% क्लियर, अंडरस्टूड टिल हियर, यस अंडरस्टूड सर, नाउ कैन यू हेल्प मी आउट विद द बाबूजी ऑफ इनवर्स, एग्जैक्टली माइनस जे का प्लस जे करिए, प्लस जे का माइनस जे करिए, तो ये हो जाएगा प्लस जे, ये हो जाएगा प्लस जे, ये हो जाएगा माइनस जे, ये हो जाएगा माइनस जे, मैंने कैसे याद करवाया था बच्चों को पता है, देखो बोले जब सेम जब स्टार्ट होता है सबसे पहले हम क्या सिखाते हैं, डायरेक्ट डीएफटी, एट दैट टाइम बच्चा क्या बोलता है, नजीब सर यार वो बेकार आदमी, इज वेरी फालतू पर्सन, खूब त्रास देता है हमारा, जब सेमिस्टर खत्म होने लगता है, सही है यार अपने तरह ही यार वो कॉमेडी करता है, जोक मारता है, इज अ वेरी पॉजिटिव पर्सन, प्लस जे माइनस जे माइनस, समझा, डायरेक्ट के लिए कमी ना, माइनस जे इनवर्स के टाइम पे अच्छा बन गया यार, बहुत अच्छा लड़का है, प्लस जे दिस आल्सो कैन रिमेंबर इज योर योर स्टाइल, सिंपल है कि क्या रट्टा मारोगे आप, हां माइनस जे माइनस जे था कि प्लस जे था, इट इज बिकम इजी टू रिलेट विद समथिंग, कि हां डायरेक्ट के टाइम पे कमी ना था, माइनस जे बाद में सुधर गया, फिर हां फिर प्लस जे इट बिकम इजी, फाइन, सो दिस व्हाट वी वर डिस्कसिंग अबाउट दिस, so what you can do, there are two methods, method number one you can keep this as complex conjugate, or what you can do is you can make this as it is and just change minus j ka plus j, both will suffice. Ab suno yahan pe kya hua, student ne kya mistake kiya, kya tha sir yahan pe 0 1 2 3, yahan pe attention important hai, 0 1 2 3 0 pe kya hai, 9 9
टू पे क्या है वन, वन पे क्या है सर, वन पे क्या है माइनस थ्री माइनस आई, क्या लेने का माइनस थ्री प्लस आई, समझा आपको, थ्री पे क्या है प्लस आई, क्या लेने का माइनस आई। आदिति ने मिस्टेक किया, दिख रहा है आपको मिस्टेक, देन शी करेक्टेड, अरे अरे यहाँ पे ये होगा, यहाँ पे हो सर सॉरी, कॉम्प्लेक्स लिख के भी रखा डेंजर साइन, कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, उसका आंसर गलत आया था, और keep y as it is, just change minus j का plus j, understood or not, you will get same answer, any question over here, sir नहीं समझ रहा है क्या चल रहा है क्या हो रहा है, this we have completed, क्या complete किया sir, हमने ये complete किया, we have started with the topic of module number 4, fast circular convolution, any question over here, fast linear convolution 4.1 complete, syllabus kya bolta hai malum, 4 ghante mein sikhao, maine paune ghante mein sikha ke khatam kar diya, बोलते स्पीड नहीं, 200 किलोमीटर पर आर की स्पीड है अपनी, फटाफट खत्म, किसमें किसमें, यस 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 यस, 8 पॉइंट पे आते हम लोग सर, जीत का क्वेश्चन है सर 8 पॉइंट में क्या करोगे, ये देखो ये 8 पॉइंट है, ये 8 पॉइंट है, सिलेबस में हर बुक में यही मेथड मिला है कि आप बाबूजी को एज इट इज रखिए, सी माइनस, यहाँ पे क्या है पहला वाला प्लस माइनस, माइनस जे माइनस माइनस, याद हो गया, प्लस माइनस, माइनस जे माइनस माइनस, सेम प्लस माइनस, माइनस जे माइनस माइनस, स्टार्स स्टार्स, take the complex conjugate of input and output, babuji ko same rakha hai usne, ya fir aapko pura babuji change karna padega, matlab kya malum, minus j ka plus j hoga, ye minus j ka plus j hoga, ye plus minus ka plus plus hoga, ye plus j hoga, ye minus plus hoga, you decide what you want to do, both will fetch you same answer, any question on this prospect, जोर से बोलो ना भाई, योर क्वेश्चन इज कि हाउ आई गॉट दिस, यू डोंट अंडरस्टूड दिस, ये कैसा, ये नहीं समझा, ओके ओके, सर्कल की कहानी मालूम है, ये सर्कल है ठीक है, सर्कल को दो टुकड़ों में डिवाइड किया, काय को दो टुकड़ों में, बिकॉज एन इज इक्वल टू टू, फाइन, तो ये हो जाएगा प्लस वन, ये हो जाएगा माइनस वन, बराबर, जिस वजह से ये हो जाएगा डब्ल्यू टू जीरो, ये हो जाएगा डब्ल्यू टू वन, अंडरस्टूड, नाउ आई विल चेंज द कलर, नाउ आई विल मेक एन इक्वल टू फोर, नाउ आई हैव टू डिवाइड द एंटायर सर्कल इंटू फोर इक्वल हाल्व्स, 360 डिवाइड बाय 4 कितना होता है, 360 डिवाइड बाय 4 90, तो पूरे सर्कल को 90 90 90 90 टुकड़ों में बांट दीजिए, तो ये बन जाएगा प्लस जे, ये बन जाएगा माइनस जे, यस सर, स्टार्ट वन सेकेंड, डब्ल्यू फोर जीरो, डब्ल्यू फोर वन, डब्ल्यू फोर टू, डब्ल्यू फोर थ्री, फाइन,
and last is W44. W44 is same as W40. Done. Now, अब मैं बोलता हूं कि अभी मुझे पूरे सर्कल को 8 टुकड़ों में डिवाइड करना है. N equal to 8. 360 divided by 8. 45. 90 upon 2. 45. पूरे सर्कल को 8 टुकड़ों में डिवाइड कर दिया. पूरे सर्कल को 8 टुकड़ों में. तो अब ये बन जाएगा W80. ये बन जाएगा W81. ये बन जाएगा W82. ये बन जाएगा W83, W84, W85, W86, W87. Understood? क्या क्या मैंने यहाँ पे? Okay, now. Now you tell me, sir. पूरे सर्कल कितने में डिवाइड किया आपने? 8 टुकड़ों में. What is the value of theta? 45 degree. Do you agree to this? Yes, sir. Now, what is the meaning of Euler representation? Cos theta plus J sine theta. Agreed? Yes. What is cos of 45? I hope you have understood from where I got 1 by root. I'm not over yet. Abhi aur bhi kahani bachi hai. Now pay attention. Idhar kya hai? First quadrant mein. Both are positive. Second quadrant mein kya hai? Ye wala negative, ye wala positive. Yahan pe both are negative. Yahan pe ye positive, ye wala negative. Done. Understood. Now pay attention. Abhi yahan pe dhyan dijiye. W80 ka value 1. W81 ka value plus 1 by root 2 minus 1 by root 2 J. W82 का वैल्यू माइनस जे. W83 का वैल्यू बोलिए माइनस 1 बाय रूट 2 माइनस 1 बाय रूट 2 जे. W844 का वैल्यू W84 का वैल्यू माइनस 1. W85 का वैल्यू पे 5 है माइनस 1 बाय रूट 2 प्लस 1 बाय रूट 2 जे. W86 का वैल्यू प्लस जे. W87 का वैल्यू बोथ आर पॉजिटिव 1 बाय रूट 2 प्लस 1 बाय रूट 2 जे. अभी आपने सर्कल आपने जो बनाया वो ऐसा बनाया ठीक है. ये है हमारे 4 पॉइंट. यहाँ पे है 8 पॉइंट. यहाँ पे ध्यान दीजिए सर. ये 4 पॉइंट यहाँ पे 8 पॉइंट है. ये बंबई है और ये वाशी है. व्हेनेवर यू गो फ्रॉम मुंबई टू वाशी यू हैव टू पे टोल नाका टोल. फाइन. तो क्या टोल रहेगा? कहाँ कहाँ जा रहे हो? वाशी में जा रहे हो. यू हैव टू पे द टोल ऑफ वाशी नॉट ऑफ मुंबई. फाइन. तो वाशी का देखने का 8 को देखने का W80 W81, W82, W83. क्यों? क्योंकि आप 8 पे चले गए तो 8 का आधा ये कौन सा है? 4 है. कितना लेता मैं? केवल 2 लेता मैं. कौन सा लेता मैं? W40, W41. आधा लेने का. 4 का आधा 2 तो 01. 8 का आधा 4 तो 0, 1, 2, 3. और कौन सा देखने का? वाशी वाला. फाइन. जब मैं 4 पे जा रहा था मैंने क्या देखा? 4041. जब मैं 8 की तरफ बढ़ रहा था मैंने क्या देखा? 80, 81, 82, 83. नाउ यू टेल मी द वैल्यूज. है फटाफट वैल्यूज बोले मुझे. 40 वैल्यू कितना है? 1 माइनस जे. वेरी गुड सर. इसके लिए बताइए मुझे भी आप. 1 प्लस एंड माइनस इसके लिए क्या है? माइनस जे. इसके लिए क्या है? माइनस माइनस W83 ना. माइनस माइनस. यस डन. अब सुनो मैं क्या करते हैं. जस्ट पे अटेंशन. अब मैं इसको बंद कर देता हूं. अब यहां आप आइए. सेम चीज. प्लस माइनस माइनस जे माइनस माइनस. वेरी फाइन. एनी डाउट ऑनलाइन स्टूडेंट्स? आरती क्लियर हुआ? आरती को भी क्वेश्चन था. आरती भाग भाग के आई थी 6 माले से 3 माले. सर मुझे कुछ नहीं समझा. सर मला काय कळलं नाही. तुम्ही काय केलं ते? मी उशीर जॉईन केलं होतं ना म्हणून मला काय समजत नाही. अँड यू आर व्हेरी बॅड टीचर ऐसा बोली मुझे. है ना आरती? बराबर है ना आरती? साइलेंट है. समझा सर? एनी क्वेश्चन?